रमज़ान मुबारक का 5वां रोज़ा सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला इस रमज़ान मुबारक के सदक़े मुझे और आपको अपने घर की ज़ियारत नसीब फ़रमाए और अल्लाह ताला हमारी इबादतों को कबूल व मंजूर फ़रमाए। और आपके लिए लेके आई हूँ चंद जो है वो स्नैक्स की रेसिपीज़ और साथ आपके लिए लेके आई हूँ जो है ना चंद टिप्स जिनको हम फॉलो करके अपनी डेली लाइफ के जो है वो चीज़ों को हम आसान बना सकते हैं और उनको इजी बना सकते हैं। तो इधर पैटीज़ रेडी हो गई हैं और साथ यहाँ पे मैं बना रही हूँ दही बल्ले। तो पूरी वीडियो आपने देखनी है, वीडियो को लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को और शेयर करना है और प्यारा सा कमेंट करके बताना है कि आप मेरी वीडियोज़ कहाँ से वॉच कर रहे हैं ताकि मैं आपका थैंक्स कर सकूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल महविश लाइफस्टाइल। तो आज आपके लिए लेके आई हूँ मज़ेदार सी रेसिपीज़ और चंद टिप्स जिसको इस्तेमाल करके आप अपने घर की जो डेली लाइफ है उसको बहुत इजी बना सकते हैं और मज़ेदार बना सकते हैं। जी हम सुबह उठते हैं तो जो है ना आटा वो बहुत सख्त हुआ होता है, हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम आटे को रखें और उसको नरम होने का टाइम दें। तो फ्रिज में से आटा निकाल के आपने क्या करना है, आपने पेड़े बना के उसको चंद सेकंड जो है आपने ओवन के अंदर लगा लेने हैं ताकि जो हमारे जो पेड़े हैं वो रेस्ट हो जाएं और वो अच्छे से थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना। तो ये थी हमारी पहली टिप। सेकंड टिप है कि जब हम ये लेके आते हैं सब्ज़ मिर्चें तो चंद दिन वो फ्रिज के अंदर भी पड़ी हों तो उनके अंदर से बीज जो होते हैं वो काले हो जाते हैं। तो आपने क्या करना है, इनको लाना है, अच्छे से वॉश करना है और इसके ऊपर से जो इनके वो डंठल होते हैं उनको अलहदा कर देना है। और बाकी जो है ना ये देखिए कितनी अच्छी और प्यारी सी सब्ज़ मिर्चें, और ये सब्ज़ मिर्चें चाहे 2 हफ्ते पड़ी रहेंगी। स्नैक्स रेडी करने के लिए हमने 2 कप के करीब मैदा लिया है। इसके अंदर मैंने घी को मेल्ट करके डाल लिया था और 1 स्पून इसके अंदर साल्ट डाल लिया है। अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लेना है, यकजान कर लेना है घी को और मैदे को। फिर हमने अपनी मुट्ठी में ऐसे बंद करके देखना है कि अगर जब हमारा मुट्ठी जो है वो रेडी होना शुरू हो जाएगी तो समझे हमारा जो आटा है वो रेडी हो गया। अब हम इसका डो बना लेते हैं। गर्म पानी के साथ आपने इसको आटे को गूंद लेना है, इसको नीट सा इसका डो बना लेना है और थोड़ा सख्त डो बनाना है, नॉर्मल डो नहीं बनाना, नॉर्मल से थोड़ा सख्त बना। इसकी स्टफिंग में मैं ले रही हूँ 2 आलू को जो है ना बॉयल कर दिया बड़े साइज़ को, उसको अच्छे से मैश कर लेना है। उसके अंदर हम डालेंगे 1 टीस्पून के करीब जो है नमक डालेंगे, साथ हम डालेंगे इसके अंदर गरम मसाला को पिसा हुआ, ज़ीरा पिसा हुआ और साथ हम डालेंगे इसके अंदर दादर मिर्च, दूसरी मिर्च। ठीक है, ये सब चीज़ें डाल के इसको अच्छे से हमने मिक्स करना है। और साथ जो मेन चीज़ हमने इसके अंदर ऐड करनी है वो है कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर जो होता है वो तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसका मिक्स आपने हाथ से करना है, स्पून से नहीं होगा सही। तो हाथ से अच्छा सा मिक्स करके इसका जो है वो डो की तरह इसका पेड़ा एक तैयार कर लें अच्छा सा। तब तक जो हमारा जो हमने मैदा रखा हुआ था वो भी अच्छा सा वो तैयार। दोबारा 2 से 3 मिनट तक हम उसको अच्छे से जो ना मसल के उसको दोबारा रेडी करेंगे और इसका स्मूथ सा जो देखें वो बन गया। अब इसके पेड़े को हमने किसी जगह पे रखना है और इसके 2 हमने हिस्से कर लेने हैं और 2 सेम साइज़ के हमने इसके पेड़े तैयार कर लेने हैं। जितना हम रोटी का पेड़ा रखते हैं उतना ही पेड़ा इसका रेडी करना है और अच्छी सी प्यारी सी बारीक सी रोटी इसके ऊपर जो है ना तैयार कर लेनी है। तो जो पेस्ट हमने रखा हुआ था आलू का, रोटी बनाने के बाद वो पेस्ट जो है ना उसके ऊपर हमने इस रोटी के ऊपर लगा लेना है। लेकिन इसको लगाना है जिस तरीके से वो ये है कि दरमियान में कोई भी आप कटोरी या कोई गिलास वगैरह इस तरह रख के आपने साइडों के इसके ऊपर जो है ना वो मटेरियल को आपने अच्छे से फैला देना है। और इसका जो है ना वो आपने इसको हाथों की मदद से हाथों को थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे, थोड़ा इजी हो जाएगा, या स्पून की मदद से जैसे आपको इजी लग रहा है आपने इसको जो है ना वो रेडी कर लेना है। इस तरह इसके जो है ना साइडों के हमने जिस तरह पिज़्ज़े के हम कटिंग करते हैं सेम इसकी वैसे कटिंग करनी है और पानी लगा देना है। और इसको ऐसे आपने जिस तरह मैं इसको बेल रही हूँ इस तरह आपने इसको रोल करते जाना है, एक साइड से फोल्ड कर जाना है और इसकी प्यारी सी इस तरह की शेप बना लेनी है। साथ ही आपने इसको जो है ना फ्राई पैन में डालते जाना है। इसको हमने मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे। तो जो है ना जो जो पीस हमारा रेडी होता जाएगा उसको हम निकाल लेंगे। ठीक है, तो ये देखिए कितने मज़ेदार और ख़ूबसूरत से स्नैक्स बनकर रेडी हुए हैं और चंद मिनटों में रेडी हो गए हैं। ज़्यादा इसके लिए हमारा जो है ना वो ख़र्चा भी नहीं आएगा और ये बड़े खूबसूरत बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए आइए जल्दी से सेकंड रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इधर मैंने 1.5 कप के करीब जो है ना मैदा लिया था, उसके अंदर मैंने साल्ट डाला है, मेल्ट करके घी को मेल्ट करके अंदर डाला है और साथ मैंने इसका अच्छा सा सेम डो जिस तरह हमने पहली रेसिपी के लिए तैयार किया था सेम इसके लिए हम भी सेम ऐसा ही डो तैयार। डो को रेस्ट होने के लिए हम रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। आइए जल्दी से स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे चिकन के 3 से 4 पीस लिए थे, उनको मैंने बॉयल कर लिया था साल्ट डाल के और साथ काली मिर्च डाल के मैंने इनको अच्छे से जो है ना वो बॉयल कर लिया था, इनका पानी खुश्क कर लिया था और इनको श्रेड कर लिया था। 2
आलू को बॉईल करके उनको भी हमने उसका अच्छा सा पेस्ट बना लेना और इसके अंदर ऐड कर लेना है। ये इतने सिंपल तैयार होते हैं। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ 2 मसाले जाएंगे, काली मिर्च और नमक आपने थोड़ा सा डालना है, क्योंकि बाकी मटीरियल में तो हमने चिकन में डाला हुआ होगा, लेकिन थोड़ा सा और ऐड कर लें क्योंकि आलू वगैरह नहीं शामिल किया हुआ। तो इसको अच्छा सा हमने मिक्स कर लेना है, सेम इसको यकजान कर लेना है हमने। और ये इतने मज़ेदार बन के तैयार होते हैं कि आप जब बनाएंगे तो आप खुद टेस्ट करके देखना कितने अच्छे रेडी होते हैं। तो इधर इसका डो जो है ना वो रेस्ट हो चुका था, उसको हमने एक दफ़ा दोबारा नीट कर लिया 2-3 सेकंड के लिए। नीट करने के बाद इसके हम जो है ना इसको किसी सरफेस पे फैला लेंगे और इसके हम सेम साइज़ के जो है ना वो पेड़े कर लेंगे। हमने सेम साइज़ के छोटे छोटे पेड़े तैयार करने हैं और ऐसे इसके जो मटेरियल है उसको फैला लेना है, ठीक है। उसको शेप दे लेनी है, थोड़ी सी हमने स्क्वायर शेप दे लेनी है। आप चाहें तो गोल पैटिस भी बना सकते हैं, वो उसका भी सेम यही तरीका है कि आप उसने उसकी गोल कटिंग करनी है। तो मैं यहाँ पे चौरस बना रही हूँ स्क्वायर, तो इस तरह आपने उसे कटिंग कर देनी है और साइडों से इस तरह हिस्सों को उतार के तो इनको सेपरेट कर लेना, ठीक है। इनको अलग करके रख लेना। ये अच्छी तरह इसके आपने जो है ना वो चौरस इसकी जो है ना वो शेप देनी है। आप शेप इधर कोई भी ट्रायंगल भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अच्छे से इसको शेप दे के आपने स्पून के साथ जो है इसकी साइडों पे इसको प्रेस करके अच्छा सा आपने इसको जो है ना वो डिज़ाइन दे देना है। इसका जो लुक है वो बहुत खूबसूरत बनती है और इसका टेस्ट भी बहुत माशाल्लाह बहुत अच्छा बनता है। आप एक दफ़ा ज़रूर रमज़ान में ये ट्राई कीजिएगा। इसको आप बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं, किसी प्लास्टिक को आपने काट लें। इनको फुल्कियाँ भी कहते हैं, ठीक है। आइए इसको तैयार करते हैं। रात की मैंने 2 दालें भिगोई थी, एक दाल फुल कप और एक हाफ़ कप। जो माश दाल थी वो फुल कप मैंने भिगोई थी और जो मूंग दाल थी बगैर छिलके के उसको मैंने हाफ़ कप भिगोया था। उसके अंदर मैंने साल्ट डाला है, साथ मैंने थोड़ा सा ज़ीरा डाल के इसको अच्छा सा इसका पेस्ट बनाना है। बिल्कुल भी दाना जब नहीं रहेगा, स्मूथ पेस्ट बन जाएगा, तब तक मैंने इसको जो है ना इसको हमने ग्राइंड करना है, ठीक है। और अच्छे से निकालना है। फिर इसका सेकंड मेरा जो चॉपर था वो थोड़ा छोटा था, तो मैंने इसके 2 राउंड लगाए थे और बस हमने 1 स्पून के करीब इसके अंदर जो है ना वो ऐड करना है बेसन। ज़्यादा बेसन ऐड करेंगे तो वो बेसन का टेस्ट आएगा, तो ऐसा लगेगा जैसे कि पकौड़े खा रहे हैं, तो वो आपने ज़्यादा नहीं ऐड करना, ठीक है। इन छोटी छोटी टिप्स को हमने अपने माइंड में रखना होता है, तो हमारी जो चीज़ है वो फिर अच्छी बनकर तैयार होती है। ये देखिए इधर सारा मटीरियल जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसके अंदर मैंने 1 टीस्पून के करीब जो है ना वो डाला है मीठा सोडा, ठीक है। मीठा सोडा डालेंगे तो बड़े अच्छे से फूल कर तैयार हो जाएंगे। और इसको आपने जो है ना 5 से 6 मिनट के लिए इसको अच्छे से आपने जो है ना मिक्स करना है। फिर ऐसे कोई भी पानी लेके उसके अंदर आपने डाल के चेक कर लेना कि जो आपका जो मटेरियल है वो अगर सरफेस पे फ्लोट कर रहा है तो फिर ठीक है, आपका रेडी हो गया, जो है ना आपका पेस्ट रेडी हो गया। तो इस तरह हाथों की मदद से आपने अपनी मर्ज़ी का साइज़ लेना है, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चम्मच से भी आप डाल सकते हैं, लेकिन हाथों से ज़रा अच्छी प्यारी शेप आ जाती है, तो आप हाथों से डाल के जो है ना इसको इसके फुलके जो है वो अपने फुल्कियाँ जो है वो तैयार कर लेनी है, ठीक है। तो ये जब आप इसको टर्न करेंगे, ये बहुत अच्छे बने थे, बहुत अच्छे फूल कर तैयार हुए थे। इसको आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं और इसको आप एट द सेम टाइम भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। एट द सेम टाइम यूज़ करने हो तो आप इसको दही में भिगो कर रख दीजिएगा, थोड़ी देर के लिए डिप करके रख दीजिएगा, तो ये बड़े अच्छे जो है ना वो रेडी हो जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे। और अगर आपने फ्रीज़ किए हुए भिगो के रखेंगे तो ये रेडी हो जाएंगे। यहाँ पे मैं अपनी वीडियो का एंड करती हूँ। दुआ में याद रखिएगा और रमज़ान मुबारक में अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।